करने के लिए देखो मेरे पास ये पैलेट है और ये साउंड बॉक्स है। तो आप देख सकते हो, आपने मेरी भाई वीडियो नहीं देखी तो जाके देख सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाके। तो गाइस मैं इसको छोड़ के दिखा रहा हूँ। गाइस आपके सामने देखो मैं कॉक को लगा रहा हूँ, तो आप ऊपर धमाका देख सकते हो, ऊपर धमाका देख सकते हो कैसा होगा। तो गाइस आप देख सकते हो मेरे भी कान खुल गए, रियल गन जैसा साउंड होगा कि एयर गन से रियल गन जैसा साउंड कैसे छोड़ते हैं। तो गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। थैंक यू, गुड बाय।